हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे लेमन राइस। लेमन राइस खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। लेमन से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है और ये थोड़ा यूनिक भी है। तो आप इसे जब बनाएंगे तो ये सभी को बहुत पसंद आएगा। तो आइए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर एक पैन रखा है और इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे और जब हमारा घी मेल्ट हो जाएगा तो हम इसे थोड़ा सा राई डालेंगे। तो ये मैंने राई डाल दिया है। अब हम इसमें थोड़े से गरम मसाले डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक तेज पत्ता डाला है। अब हम इसमें थोड़ी सी काली मिर्च डालेंगे, 3-4 लौंग डालेंगे, इलायची डालेंगे और अब इन सब चीज़ों को एक बार अच्छे से फ्राई होने देंगे। और फिर इसमें हम 1 चम्मच उड़द की दाल डालेंगे और 1 चम्मच चने की दाल डालेंगे और इन दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसका हमें थोड़ा सा गोल्डन कलर करना है ताकि इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आए। और फिर इसमें हम हरी मिर्च डाल देंगे। इसी के साथ मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल दिया है और इसे भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि दाल का कलर चेंज ना हो जाए। अब हम इसमें थोड़ा सा करी पत्ता डाल देंगे, इससे चावल का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। तो ये मैंने इसमें डाल दिए हैं और इसे हम अच्छे से भूनेंगे। तो ये देखिए दाल का कलर चेंज हो चुका है, गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ सेकंड्स के लिए हम इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि हल्दी का फ्लेवर कच्चा ना आए। अब हम इसमें ये उबले हुए चावल डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा कप चावल लिया था और इसे मैंने उबाल लिया था। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए कितने टेस्टी लग रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसी के साथ हम इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल देंगे क्योंकि ये लेमन राइस है तो इसमें लेमन तो डालना ही है। तो मैंने यहाँ पर एक बड़ा नींबू काट के उसको डाल दिया है और अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि लेमन का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। तो अब हमारे ये राइस बनकर तैयार है और हम इन्हें सर्व कर लेंगे। मैंने गैस को बंद कर दिया है और अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारे लेमन राइस बनकर तैयार है और ये बहुत ही अच्छे बने हैं। आप देख सकते हैं दिखने से ही बहुत यमी लग रहे हैं। इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये लेमन राइस की रेसिपी कैसी लगी। और अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।